नमस्कार, मैं विवेक डोगरा। आप देख रहे हैं प्राइम। ग्राम पंचायत अधिकारी और ग्राम प्रधान पर एक पक्षीय कोटा चयन का लगाया आरोप। सीतापुर के पिसामा विकास खंड में से की ग्राम पंचायत फुलरूबा के सैकड़ों ग्रामीणों ने बुधवार को उप जिलाधिकारी कार्यालय के सामने विरोध प्रदर्शन करते हुए ग्राम पंचायत में तैनात ग्राम विकास अधिकारी अमित कुमार चतुर्वेदी पर सुविधा शुल्क लेकर प्रधान के पक्ष में कोटा चयन कर देने का आरोप लगाया है। ग्रामीण कमल सिंह, मुन्ना सिंह, नवीन कुमार, राजू सिंह, शिवभूषण, संत कुमार, अखिलेश, शिवम, मुरारी सिंह, सैकड़ों ग्रामीणों ने लगाया है आरोप कि ग्राम पंचायत में कोटा चयन को लेकर प्रशासनिक अधिकारियों के समक्ष खुली बैठक का आयोजन होना निश्चित हुआ, परंतु ग्रामीणों का आरोप है कि वर्तमान प्रधान ने ग्राम विकास अधिकारी से मिली भगत करके दूसरे गांव के लगभग आधा सैकड़ों लोगों को बुलाकर चुपचाप तरीके से फर्जी बैठक करते हुए कोटा चयन अपने पक्ष में करा लिया है। कैमरामैन अरुण शर्मा के साथ नीलांचल श्रीवास्तव। प्राइम 18 न्यूज चैनल अब नेट विजन केबल नेटवर्क पर 707 नंबर पर उपलब्ध।